Hi, I am Vanshika, an intern, and today I'll be unboxing my new scrubs जो कि मैंने काफी टाइम पहले लिए थे। I ordered these in color blue because ये काफी बेसिक कलर है and I really like the color। मैंने एक स्क्रब्स कन्या से ऑर्डर करे थे जिनकी क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अच्छी होती है और इसमें बहुत सारी पॉकेट्स भी थी। This is the top layer, I guess so. This is the lower layer. मैंने इसमें अपना नेम भी ऐड करवाया था जिसके आगे डॉक्टर लिखा था, जिसको देख के मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हो गई थी। इसी दिन मैं ट्राई करने चली गई एंड इट रियली फिटेड मी वेरी वेल। आई वॉज रियली हैप्पी विद दी स्क्रब्स कि मैंने ऑर्डर करे एंड आई जस्ट लव दैम एंड दिस इज हाउ दे लुक्ड ऑन मी।